अच्छा या ममाून या अमाून की शेख ने तफसीर की है युहा या माहून यानी कि उसकी हैरत में ये हैरत का इसका मतलब है हैरत और गुमराही में तो ये जो है ना फ़ी तुगया नहम या माहून यानी कि वो अपनी हैरत और अपनी गुमराही में आगे बढ़ते चले जा रही हैं तो असल इसमें ये पूरी रहमन अलकुम इबनली बैठक में खुश आमदीद रमज़ानमबारक में हम शेख अकबर की तफ़ीर एजाज़ुल बयान फ़िर तर्जमा नुर्न के हवाले से खूसी नशस्तें जो हैं वो कर रहे हैं तो अभी जुम्मे के बाद हमने कहा कि इसको आगे बढ़ाते हैं और टाइम मिलता नहीं है तो बस जो टाइम गनीमत मिले उसी में इसको आगे किया जाए तो अभी हमने जितनी आयात पिछली नश्त में पढ़ी थी उससे आगे देखेंगे कि शेख तफसीर में क्या कह रहे हैं तो शुरू करते हैं खान साहब आए हैं जी सलाम दे रहे वालेकुम वालेकाम वरह लि वरकू अच्छा जी आज हम पढ़ेंगे आयत नंबर दस से या ग्यारह से क्योंकि शेख अकबर बसमिल्ला को भी आयत कहते हैं तो यहाँ पर फिर वो ग्यारह नंबर आयत बनेगी यहाँ पर इस इस नंबरिंग में ये दस बन रही है लेकिन जो शेख की नंबरिंग है ये जो बाकी होगी देखना पड़ेगा कि बाकी कुर्रा रात ने जिन्होंने शामिल किया है वो किस तरह से किया है आयत ये है फ़ी कुलूब हिम मारज़ उन फ़जाद अहमल्लु महारजा वाह हम मज़ाब नलीम बे माँ कानूँ यकज़ूँ कि उनके दिलों में एक मरज है और अल्लाह ताल ने इस मरज़ को बढ़ा दिया या इसमें ज़्यादती कर दी यानी कि उसमें इजाफ़ा कर दिया वाहम अजाबलीम बे माँ कानूज बन तो जो वो तकजीब करते हैं उसके लिए उन्हें बड़ा दर्दनाक किस्म का अजाब होगा तो शेख अकबर फरमाते हैं कि यहाँ पर सबसे पहले तो कि मरज कौन सा मरज है उनके दिलों में फी कलूब जहल बिल्ला कि उनके दिलों में अल्लाह से जहालत का मर्ज है नहीं नहीं अल्लाह को नहीं जानते या को हकीकी तौर पर नहीं जानते फजाद मरज़न तो अल्लाह तोल्ला ने इस मरज़ में इजाफ़ा कर दिया यानी अल्लाह ती को उस तरह से नहीं जानते जैसे जानने का हक़ है हाँ तो, तो अल्लाह ताली ने इस मरज़ में इजाफ़ा कर दिया कि ये कुरान मजीद की जो कुरान उतारा और उसकी सूरतें उतारी ठीक है आगे शेख़ फरमाते हैं कि अल्लाह ताली फरमाता है फ़जादत हम रज सन अज से हिम सूर तोबा की आयत नंबर एक सौ पच्चीस कि अल्ल तक गंदगी में मजीद इजाफा कर दिया नापाकी कह लें गंदगी कह लें तो जैसे कि मोमिन के बारे में कहा जाद जादाह हदा सुर मोहम्मद की आयत नंबर सतारा के मोमिन की हदायत में इजाफ़ा कर दिया या एक और आयत में फरमाया फ़ादादत हम ईमान व हम यस्तब शेरून के उनके ईमान में इजाफ़ा कर दिया और वो तकजीब से मुरादा कि अल्लाह ताली के साथ झूठ बांधना बात, वो हाँ, बात जो उसके शयान शान नहीं उसके साथ मारना तो बात न मारना और दूसरी वो बात करना जो अल्लाह तयान शान नहीं है अल्लाह से वो बात मनसूब करना की उसका भी बेटा है वो भी किसी की औलाद है या इस तरह की बातें करना है ये भी तकजीब नहीं आता है झूठ मानने की सेंस नहीं आएगा लेकिन यहाँ पर झूठ समरा कि रसूल की बात को नहीं मान रहे तस्दीक नहीं कर रहे सही तो इस वजह से वो तकजीब कर रहे हैं जो मोमिन थे तस्दीक कर रहे थे और जो ममिन नहीं है वो तकजीब कर रहे हैं। तो शेख़ फरमा कि अल्लाह ताली ने रसूलों को मबूस किया ताकि कुफार के मर्ज़ में इजाफ़ा हो मर्ज़ में इजाफ़ा होगा तो उनकी तकलीफ़ में भी इजाफा होगा इसीलिए कहा कि वाला वल् मज़ाब नलीम के उनके लिए दर्द देने वाला अजाब है आगे फरमाया कि जी जो दर्द की जा है वो बनफ़ बेनफ़ से ही अजाब ही है क्योंकि कहते हैं शेख कहते हैं कि इस वजह से ये भी है कि अजाब जो है वो एक अरबी लफज अज़ब से निकला है जिसके दो मतलब हैं कि एक उसमें मिठास भी है और एक उसमें तकलीफ़ भी है लेकिन यहाँ पर चूँकि अजाब नलीम कह दिया तो उनको वो मिठास नहीं है उनको तकलीफ ही मिलेगी उसमें से मज़ की जा कैसे क्या मुराद है वो जगह जहाँ पर अजाब होगा जिस जगह पर वो बंदे को मतलब जिस जगह परज है वही बेसिकली जो जिस जगह पर दर्द है ना वो दर्द ही अजा है जिस जगह पर दर्द उनको तकलीफ है वो दर्द ही उनके लिए अजब है इस वक्त तो ये वो जो शेख ने कहा कि अल्लाह ताला ने अजाब का लफ्ज़ इस जगह पर इस इस्तेमाल किया तो सिर्फ अजाब के लफ्ज़ पे इक्तफा नहीं किया बल्कि उसके साथ अलीम भी कहा है और अलीम कहना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अजाब में उस यानी कि जो जिस अजाब का सिगर निकला है उसमें दो माना है एक उसमें मिठास का माना भी आता है और उसमें तकलीफ़ का भी आता है लेकिन जब अलीम कह दिया तो फिर उसमें जो नहीं है लज्जत ख़त्म हो गई अब सिर्फ तकलीफ़ रह गई है अच्छा जी बाकी शेख ने उसके अलावा कुछ चंद बातें की हैं हम अगली आयत पर चलते हैं व इज़ा की लहुम ला लातुफ़ ला सिदूफ़िल अर्द कालुनमानाहनुमसलहूँ जब उनसे ये कहा जाता है कि ज़मीन में फ़साद ना फैलाओ तो कहती हैं जी हम तो असलाह कर रहे हैं शेख़ फरमाते हैं कि ये जो लहुम व इज़ा की लहम में जो लहुम की ज़मीर है ये ख़ास काफरीन काफ़िरों की तरफ़ लौट रही है क्योंकि वही उन्होंने कहा कि हम इसलाह कर रहे हैं अपने निज़ाम में हकीक़त में तो नहीं कर रहे लेकिन अपने गुमान में तो वो असला ही कर रहे हैं और फिर शेख चंद आयात भी लेके हैं जिस तरह कुरान कुरजीद में हैं अफ मंजू न लहूसुआमल ही फ़रा उसना कि जिसके लिए उसका बुरा अमल ही मुजैन कर दिया जाए तो वह तो यही समझता है कि ये तो मैं तो बड़ा अच्छा काम कर रहा हूँ और दूसरी आयत में अल्ला फरमाता है शैतान व अमाल हम फसद कहम फाहू अनसबील अनस्सबील कि शैतान ने उनके अमाल को उन पर मुजन कर दिया और इस वजह से उनको ठीक रास्ता जो रास्ता था या जो सीधा रास्ता था उससे रोक दिया जो सीधा रास्ता है वो यही है कि अल्लाह ताला ने कहा कि लातुफ़ सिदूफ लर्द कि ज़मीन में फसाद ना फैलाओ तो जो ये शेख कह रही हैं कि जो ये कर रहे हैं वो इनकी नज़र में तो असलाह है लेकिन अल्लाह तला की नज़र में फसाद है और ये सोचते हैं कि जो ममिन कर रहे हैं वो फसाद है वो तो असल में अपने तौर वो, वो सिर्फ अपने ताई है ना उनके वो जो उनकी सोच है वो असल में उस उनके ऊपर गाली बी हुई है ना वो ये समझ रहे हैं कि जो हम कर रहे हैं वो सही है जो मोमिन कर, कर रहे हैं वो गलत हैं गलत है। अब काफ़िर हैं जैसे कोई भी मतलब जो गैर मुस्लिम है जो काफ़िर है वो तो यही कहता है जी मैं ठीक हूँ और जो मुसलमान हैं वो गलत हैं क्योंकि वो अपने हिसाब से तो वो ठीक कर रहा है ना कहता है मेरा मजहब है मैं तो ठीक कर रहा हूँ मुझे जो बाजाद अच्छा से जो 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 मेरे पास जो इल्म आया जो मेरे पास चीज़ें आईं वो क्या आएँ वो सारी एक, एक चैनल से आ रही हैं तो मैं ठीक हूँ तो वो अगले क्योंकि नबी पा साहब से, से आखिर आखिरी नबी हैं तो उसके बाद क्योंकि कहते वो कहते हैं कि वह आखिर में आए हैं जो पहले वाले थे वो उसका वो वो कहते हैं कि जो पहले वाले थे वो ठीक हैं और आगे वाले जो हैं वो गलत हैं इस तरह से करके तो तो ये शेख ने बताया कि वो समझते हैं कि वो ठीक है ये वही वाला पार्टी वाला सिस्टम है ना जिस तरह हर पार्टी कहती है मैं ठीक हूँ और दूसरी गलत है यही है तो ये इसमें वालेकुम अस्सलाम अच्छा उसके बाद है कि जी अगली आयत है अलाम हमुल हुमुल ना वलाकिन ला यशुरून ये जान लो कि यही फसाद फसादी हैं मुफ्दून यानी कि फसाद फैलाने वाले हैं तो अल्लाह ताला कह रहा है कि ये जान लो कि यही लोग फसादी हैं लेकिन इन्हें इसका शौर नहीं तो शूर नहीं ला या शुरून का शेख ने तर्जमा किया है कि ला याफ़्तिन यानी इनको इसको ख़बर नहीं है और इनको इसका शूर नहीं है इनको इसका पता नहीं है लेकिन असल फसादी यही है आगे वाई जाखीलह आम इन कमा आम नासो नास वाल कमा आम अनु अलाम हमुफ़ाओ वलाम जब उनसे कहा जाता है कि ईमान लाओ जैसे कि लोग ईमान लाए तो शेख कह रही हैं कि यहाँ पर दोबारा से लहूम की जो ज़मीर है वो काफरी काफ़रों की तरफ ही लौट रही है जैसा कि पिछली आयत में भी लौटी क्योंकि वो अपने मकाले में झूठे हैं अपनी बात में झूठे हैं तो कमा आमन अन्नास जैसा कि लोग ईमान लाए यानी कि मोमिन ईमान लाए तो कहते हैं कालुन कमा आमन कहते हैं कि जब कि हम उस तरह से हम यानी कि ईमान ले लें जैसे ये बेवकूफ़ लोग ईमान लाए हैं तो सफहा की जो शेख ने आगे इंटरप्रेसन की है सफ़ा इससे मुराद है कि जी अदमर रुश्त व तसरफ अलामत लिखमा मज़ाफिर राय कि वो बंदा कि जिसकी राय कमज़ोर हो या जिस में जिसकी बात में वज़न ना हो या जो बंदा हदायत पर ना हो यानी कि उसको पता ही ना हो मामला का तो उसको सफहा कहा जाता है तो वो यही सोच रहे हैं कि हम जो हैं वो एहले राय हैं अहल अक़ल हैं और एह हमत हैं और ये जो ममिन हैं इनको तो ना इनकी राय भी कमज़ोर है इनको पता ही कुछ नहीं है ये और ये, है। है, ये जायल हैं तो अल्लाह ताली ने उसके बाद क्या कहा अला हम हम उसफ़ाओ कि यही लोग जो नहीं है ये सुफ़ाए हैं यानी कि इन्हीं की राय जो है ये ज़यीफ़ है ममिन की राय और ममिन ठीक है ये लोग असल में ग़लत हैं अच्छा शेख अब एक हदीस एक लेके आए हैं नबी आसम ने फरमाया इन नमा अमालकुम तो रद्द अलईकुम कि तुम्हारे आमाल ही तुम्हारी तरफ लौटाए जाते हैं तो यानी कि वो जिस तरह से सोच रहे थे ना तो वो उसी तरह खुद बन गई उनके ऊपर ही लौट के वो चीज़ आ गई एक और हदीस में है कि जिसने अपने भाई को काफ़र कहा तो अगर वो काफ़र नहीं हुआ तो जो फिर कहने वाला वो हो जाएगा जैसे कहते हैं किसी की माँ को गाली दोगे तो वो तुम समझ लो कि अपनी तरफ ही लौट के आएगी वो तो अपनी माँ को गाली दे रहे हो तो वो बात वही है कि वो लोड के उसी तरफ ही आएगी तो ये कि यही ज़हीफ़ राए वाले हैं यही यहीदम और यानी इनके पास कोई रहनमाई नहीं है और यही हिकमत के बरखिलाफ कर रहे हैं यानी कि काफ़रीन आगे है वला कि ला या लमून लेकिन इनको इलम नहीं है तो शेख कहते हैं इस वजह से इनको इलम नहीं है क्योंकि ये ख़ुद सफहाँ है। हैं यानी इनकी राय कमज़ोर है और इनके पास हमत नहीं है तो इस वजह से इनके पास इलम भी नहीं है इसके बाद अगली आयतें वज़ा लकुल आमनु कालु आमन्ना वैज़ा ख़लाऊ अला शयाती नहीम कालु इन न मकुम इन न माह मुस्ता़ कि जब ईमान वालों से मिलते हैं तो कहते हैं जी हम ईमान ले आए लेकिन जब अपने दोस्तों के पास अकेले होते हैं तो कहते हैं जी हम तो उनके साथ मजाक कर रहे थे हम तो तुम्हारे साथ हैं उनके साथ हम मजाक कर मुनाफिक रहे। हैं हाँ मुनाफिक कह लो मुनाफिक है ना।

आगे की जिन्ना महाकुम इन्ना मना तो मज़ाक कर रहे हैं अच्छा शेख ने क्या कहा है वही शेख ने कहा है कि जी वो ये जो लोग हैं ये वही लोग हैं कि जिन्होंने कहा कि हम अल्लाह पर ईमान लाए लेकिन ईमान नहीं लाए उन्होंने कहा आमन्ना बिल्लाए व बिल योम आखिर व माह बेमिन उन्होंने तो कहा कि हम जो हम पिछली आज पढ़ चुके हैं कि यहाँ पर वो लोग मुराद हैं क्योंकि वो अल्लाह ताली ने कहा कि नहीं वो ईमान नहीं लाए क्योंकि वो शेख ने कहा था बताया था ना कि उन्होंने अपनी माल की हफाजत के लिए और जान बचाने के लिए तौर उन्हें पे, वक्ती तौर पर ईमान जो है उसको इजहार कर दिया लेकिन ईमान उनके दिलों में वो जो है नहीं पिछली में पड़ चुके हैं अच्छा वल्शयान गिन शेख ने कहा है कि जी जब वो शेख अब इंसानों में से अपने शयातीन के पास जाते हैं जैसे अभी बात की यानी कि बाकी काफरों के पास जाते हैं जो उनके सरदार हैं जो उनके बड़े हैं जब उनके पास जाते हैं तो फिर कहते हैं जी हम तो आपके साथ ही हैं उनके साथ तो हम मजाक कर रहे हैं तो आगे कुरान जीत की आयत लेके आए अल्लाह ताला फरमाता है शयातीन अल इंस वल जिन यू ही बान ज़ुख रुफ़ल ज़ुख़ रुफ़ल कऊल ऊ रूरा सरा नाम की आयत नंबर एक सौ बारह के जिन्हों और इंसानों में से शयातिन जो एक दूसरे को मीठी मीठी और धोखे की बातें जो हैं वो वही करती हैं तो शायद ने कहा कि अल्लाह ताल शयातिन सिर्फ़ जिनों में से नहीं इंसानों में भी हैं और यहाँ पर मुराद इंसानों के नहीं। नहीं कि उनके वो सरदार जो भी लोग से मुराद ये है कि जिस मजहब पे तुम हो उसी मजहब पे हैं उनके सामने ये शो करते हैं हम कर, वह कहते हैं माँ गयर ना हैं हम तो कोई तब्दील नहीं हुए जो आप कह रहे हैं हम उसी पर मानते हैं लेकिन पीछे जाके जो है ना दिल में कुछ और रखा ना, ना, दिल में कुछ और, दिल और रखा अच्छा इन नमाना मुस्ताजुन की जी हम उनके साथ मजाक करते हैं तो वो कहते हैं जी हम उनके साथ इस तरह से मजाक करते हैं कि जी हमारी जो अमवाल हमारी जो जानों के वाले से हमने अपने आप को बचाना है जारी बातें ईमान नहीं लाएंगे तो फिर तो हम सीधे से, से पकड़ जाएंगे तो इस सूरत में फिर हम इस मजाक ये कर रहे हैं कि उनको उन्हें लग रहा है कि हम ईमान ले आए लेकिन हकीकत में हम अपने आप को जो नहीं है उनसे बचा रहे हैं तो ये हमारा उनके साथ जो नहीं है ये मजाक है तो अल्लाह ताल ने अल्लाह हजीओ भी हम के अल्लाह ताली उनके साथ मजाक करते हैं यानी कि उनको अच्छा अभी इसकी भी शेख ने आगे तफसीर की है कि मजाक किस तरह से करता है मजाक का मतलब यही है ना कि उनको वही चीज़ें उनके लिए मुजयी कर देते हाँ। हैं वो उसी के अंदर डूबे रहते हैं और फिर दिन ब दिन वो क्या कहते हैं उसको वो दोज़ख की तरफ बढ़ते जाएंगे फिर एक दिन होगा कि उसके अंदर वो मकर की बात आ गई वही मकर की बात शेख ये आयत लेके आए हैं व मकर उ मक्रन व मकर ना मकर व हम ला याशर उन्होंने मकर किया एक इला उन्होंने किया तो फिर एक इला हमने किया तो हमने भी कहा कि बस ठीक है मकर के शेख के नज़दीक उकमजीत में मकर से मुराद है कि इस्तेदराज या ढील देगा मकर यही है ना कि वो मुजैन कर देगा ना उनको ढील दे देता है उनको ढील से मुराद हो जो उनके के वो मुजैन कर देगा वो कहेगा वो हम तो बड़े ठीक जा रहे हैं ये मकर है उसका तो वो क्या होगा कि वो वो उसी में ही उसी वो जो होगी गंदगी में अंदर जा धसते जाएंगे फिर एक दिन होगा कि फिर दो गए तो पहले भी आयत आई थी यु खाद अल्लाह तो उसके बारे में अल्लाह को धोखा देते हैं तो बेसिकली वो अपने नफ्स को धोखा देते हैं तो ये इसमें ये है ठीक है अल्लास्जी बहम वहम फ़ी तुगयान या अमा अच्छा शेख इसको अलग लागे लंबी तफसील इसकी तस्करून की लेके चले हैं और उसमें काफ़ी इन्होंने बताई है हम इसको छोड़ते हैं आगे चलते हैं व्यूमद वहम फ़ी तुगयानिम या अमाुन सो बकरा आयत पंद्रह यानी कि युम लीला हूँ उनको बस वो ढील दे देते हैं युद्धों का मतलब होता है कि उसको ढील ढील देते दे हैं करो जो करना है हाँ तो उनकी वो तोगियान है अभी का भी पढ़ते हैं क्या है तो उनको वो ढील दे देता है शेख इसमें बाकी आयात भी लेके आए अल्लाह ताला, ताला फरमाता है इन नमा नुम ली लूम ली यजदाद अल्लाह ताला, ताला कहता है कि जी हम उन्हें ढील देते हैं ताकि वो वो मजीद गुनाह करते जाएँ गुनाहों में बढ़ते जाएँ इमरान की आयत है और इसी तरह या मुद्दों के वाले से शेख आयत लेके आए हैं वल वलबाह या मिन बादही मुमबात ही कि एक समर को वो फैला के साथ समुंदर बना देते हैं तो कहना यानी कि यमद्द और नुमली ये दोनों अल्फाज से जो नहीं है ये शेख ने उसकी आयत की है व्द हम की तफ, तफसीर की है कि इसका मतलब है कि ढील देना अच्छा आगे फ़ी तुगियान हिम यहाँ पर जो ना कि फी मरतफ़ा हो फी ये मिनत जलाला फ़ी बवात नदा खानू अशकालशाद यानी कि जो भी शैया के पास जाते हैं व जो भी जो उनको गुमराइ सिखाते हैं उसी गुमराइ में वो आगे बढ़ते चले जा रहे हैं अच्छा यमा या अमाून की शेख ने तफसीर की है युहा या माउून यानी कि उसी हैरत में ये हैरत का इसका मतलब है हैरत और गुमराहि में तो ये जो है ना फ़ी तुगयान या अमाून यानी कि वो अपनी हैरत और अपनी गुमराहि में आगे बढ़ते चले जा रही हैं तो असल इसमें ये पूरी बात ही आएगी इस तरह से तो तुगियान के बारे में कहा है कि तगा अलमा इज़र तफ़ा वजाद की यानी उबलता है जो पानी उसको उसे तुगयानी उसकी भी कहते हैं ना जो समुंदर में है मैं वही कह रहा था ना या वो तुगयानी यानी पानी आ, बड़ा ऊंचा उछलता उच, है या, उच, या उबलता है जो भी कह लो तो ये दोनों सेंस में है कि जब वो ऊंचे ऊंचे या बढ़ जाए अपनी हद से आगे बढ़ जाए तो ये तुगयानी है तो वो लोग जो हैं वो हैरत में और गुमराही में जो नहीं है वो आगे बढ़ते चले जा रहे हैं तो ये चार पाँच आयात रही हैं इसमें अभी वक़ा करती हैं एक मिनट का तो उसके बाद जो नहीं है नेक्स्ट से शुरू करते हैं साहब जी सलाम दे रहे हैं